चली जाएंगे। तो बड़ा सही सी तो निकल जाना वो तो इतना सही होता है स्टेशन ऐसे प्लेटफॉर्म खाली प्लेटफॉर्म फिशी ला वजीराबादी फिश वजीराबादी फिश वजीराबादी कैंचियां छुड़ियां ने फिश नहीं हैगी फिश है फिश नहीं है अरे बोतल पी लो भाई, अरे बोतल पी लो भाई।
गुजरात आ गया गुजरात। वे सादिका स्टेशन कितने रह गया? वे सादिका स्टेशन ही दूर रह गया। करशीदा बेगम और हम मोहम्मद अशरफ गुज्जर। करशीदा बेगम करशीदा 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 बेगम। नौ बज के 10 मिनटा से जाना स्टेशन से पहले ही जी ना अपना स्टाप कर गई है, लंघ गई है। हाँ जी हूँ आस्ता आस्ता हो गई है। टाइम पे जाना? हाँ जी। पहले जल्दी नहीं ना उनकी झाड़ियाँ नहीं बना रहे क्या भाई है वीडियो बनाना अच्छा वापसी जो है ना बिजनेस क्लास ही कराना लगेगा।
भाजी नान टिक्की गर्मा गर्म नान टिक्की है बागा नान टिक्की गर्मा गर्म नान टिक्की है भाजी नान टिक्की गर्मा गर्म नान टिक्की है बागा नान टिक्की गर्मा गर्म नान टिक्की है हाँ फड़ ले पेशा नहीं दूर उतर गया लीला नहीं बना सब लोग ध्यान ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਕੱਢ ਦੇ लाइए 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 हेलो भाई मिस्त्री हो हाँ मिस्त्री हो लाला मूसा खारियां लाला मूसा खारियां अगों तुसीं आप समझदार हो अगों थोड़ो कराया आहो अरे उमर चो ये स्टेशन तो पहले ब्रेक होना है लगता है
हाजी नान टिक्की गरमा गरम नान टिक्की है ताज़ा नान टिक्की गरमा गरम नान टिक्की है
है